मिलाया तुम्हें होठों पे सजाया तुम्हें नज़्म में सजाया तुम्हें खाया मैंने खाया तुम्हें सबसे छुपाया तुम्हें सपना बनाया तुम्हें नींद में बुलाया तुम्हें तुम जो आए जिंदगी में बात बन गई। इश्क मजहब इश्क मेरी जात बन गई। सपने तेरी चाहतों के सपने तेरी चाहतों के देखती हूँ अब कई दिन है